अस्सलाम वालेकुम। ये जो आप देख रहे हैं ये वायर स्ट्रिपर है। ये 7 इंचेस का वायर स्ट्रिपर है और येलो कलर में सिर्फ आता है। इसके अलावा हमारे पास इस तरह के भी अवेलेबल हैं जो कि कटर और स्ट्रिपर दोनों हैं, तो ये उसी का एक वेरिएंट है, लेकिन इसमें सिर्फ स्ट्रिपर है और प्राइस में भी जो है ये उससे कम है। तो इसमें जो है इधर एक लॉक दिया गया है। ये अगर आप हाथ में पकड़ें तो बिल्कुल आपकी उंगली आसानी से जो है उसको रीचेबल है। लाइक आप इसको लॉक कर दें और फिर भी ये देखें स्ट्रिप कर सकता है। इसमें ये 10 गेज से लेकर 22 गेज तक जो है इसमें ये वायर स्ट्रिपिंग के वो दिए गए हैं। लाइक आप 10 से 22 गेज तक इसमें वायर स्ट्रिप कर सकते हैं और दूसरी साइड पे 2.6 से 0.6 मिलीमीटर्स तक भी जो है आप इसमें वो कर सकते हैं। वो सेम ही है, लेकिन इसमें सिर्फ वो यूनिट्स का जो है डिफरेंस है। इसके अलावा इसमें दरम्यान में स्प्रिंग है जो कि निकल जाती है। अगर आपको ये इस तरह से मिले कि ये स्प्रिंग निकला हुआ हो तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली वो स्प्रिंग दोबारा से डाल सकते हैं। तो डेमोन्स्ट्रेशन के लिए मैं एक केबल लाया हूँ। ये पतला 1 मिलीमीटर का केबल है और मैं ऐसे ये स्ट्रिप करूँगा तो इसमें जो है 0.6 से लेकर 2.6 मिलीमीटर तक इसमें दिए गए हैं। ये तो ये मैं 1 मिलीमीटर में जो है ये मैं फिक्स करता हूँ और मैं इसको ये स्ट्रिप करता हूँ। ये देखें, आप आसानी से इससे वायर स्ट्रिप कर सकते हैं। ये अब ज़्यादा वो रख लें तो ये थोड़ा सा जो है फोर्स की ज़रूरत होगी। इसके अलावा इसके बिल्कुल एंड में जो है ये कटर भी दिया गया, अगर आप वायर को जो है वो कट करना चाहते हैं। लेकिन ये पतले वायर्स के लिए ये टूल बना ही पतले वायर्स के लिए। अगर आप बहुत ज़्यादा मोटे वायर जो हैं वो ऐसे कट करना चाहते हैं या स्ट्रिप करना चाहते हैं तो ये उसके लिए नहीं है, बहुत जो बारीक काम होता है उसके लिए बनाया गया है। तो ये थी इसकी एक रिव्यू, और अगर आपको ये प्रोडक्ट बाय करना है तो आपको नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। और अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप चैट में हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारी टीम कोशिश करेगी कि जल्दी से जल्दी आपको जो है वो रिप्लाई दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।